फ्रेंड्स, आजकल सर्दियां आ रही हैं। सर्दियों के साथ हज़ार बीमारियां भी साथ आती हैं, जिनमें से मेन है गला खराब होना, खांसी होना, ज़ुकाम होना। तो दोस्तों, सर्दियां आई हुई हैं तो साथ में मैं भी आई हूँ आप लोगों को बताने के लिए कि सर्दियों का वेलकम बड़े प्यार से करें। और मैं आपको ऐसी रेमेडी आज बताऊंगी जिससे कि आपका गला कभी ख़राब नहीं होगा, ज़ुकाम नहीं होगा, खांसी नहीं होगा। अगर हो भी गए ये सब कुछ तो इस रेमेडी से विद इन 1 डे आप ठीक हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें ज़रूरत रहेगी पुदीने की। पुदीने की 10 से 15 पत्तियाँ और बेसिल लीव्स, तुलसी, 1 कप पानी, 2 छोटी इलायची और 1 छोटा आधा इंच का टुकड़ा अदरक का कसा हुआ और 1 चम्मच शहद। तो ये पहले हम क्या करेंगे, अपना पानी जो है फ्राइंग पैन में डाल देंगे। 1 कप पानी मैंने इसके लिए लिया हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं। गैस मैंने ऑन कर दी, फुल गैस करेंगे। अब पुदीने की जो पत्तियां हैं इनको बारीक काट दीजिए और अपने इसमें डाल दीजिए। वैसे ही तुलसी की पत्तियों को भी बारीक काट के आप इसमें डाल दीजिए। छोटी इलायची, अदरक, ये सब चीज़ें आपने इसमें डाल देनी है। इसे काढ़ा कहते हैं, ये होम रेमेडी है। सिर्फ आपने शहद नहीं डालना है अभी इसमें। शहद तब डालना है जब ये बनके तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए इसमें हल्का सा उबाल आना शुरू हो गया है। जैसे इसमें एक उबाल आएगा, इसको आपने सिम कर देना है। सिम करके इसको धीमी आंच पे आपने कम से कम 10 से 15 मिनट तक कुक करना है। इतना कुक करना है कि ये आधा कप रह जाए। चलो, ये आप देख रहे हैं इसमें उबाल आ गया है। अब मैं अपनी गैस को धीमी आंच कर दूंगी गैस की और इसे हम 10 से 15 मिनट तक कुक होने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, 15 से 20 मिनट हो गए हैं और हमारा काढ़ा लगभग तैयार है। गैस बंद कर देंगे। अब इसको हम छान लेंगे। ये यहाँ पे ये आप देख रहे हैं, ये बच के आधा कप ही रहा हुआ है। यहाँ मैं एक टिप देना चाहूँगी, ये जो मटेरियल बचा इसको फेंक के मत, इसमें आप अपनी चाय बना सकती हैं। और अब जो हमारे पास शहद है, उस शहद को हम इसमें मिक्स कर देंगे। छोटे बच्चे हैं, वो उनको कई बार टेस्ट ठीक नहीं लगता, लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं इसका टेस्ट बहुत ही यमी और बहुत ही स्वादिष्ट होता है ये वाला काढ़ा। ये हमने किस क्वांटिटी में लेना है, इसको आपने 2-2 चम्मच, 2 सुबह, 2 दोपहर को और 2 शाम को, ये बच्चे हो, बड़े हो या बूढ़े हो, उनको देना है। बच्चों के लिए आप बहुत छोटे बच्चे हो, 0 to 12 मंथ्स बेबी अगर हो, तो उनको आप हाफ से भी थोड़ा कम टेबल स्पून इसका चटा सकती हैं 3 टाइम में। और बुजुर्गों को और बड़ों को और एडल्ट्स को इसके आप 2-2 स्पून दे सकते हैं और आप देखेंगे रातों रात आप ठीक हो जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू।